यार क्या कभी आपने सोचा है कि केक तो दोनों में ही बेक हो जाता है, ओटीजी में और माइक्रोवेव में, फिर दोनों अलग अलग क्यों बिकते हैं आज भी? ग्रिलिंग जो है वो ओटीजी में बहुत अच्छी होती है, लेकिन माइक्रोवेव में ग्रिलिंग थोड़ी सी अच्छी नहीं हो पाती है। ये कंफ्यूजन जनरली हिंदुस्तान में इसीलिए क्योंकि हम अवन नाम से दोनों ही चीज को डिनोट करते हैं, फिर वो चाहे ओटीजी हो चाहे माइक्रोवेव हो। तो अगर आपके मन में भी ऐसे सवाल आते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए, जिसमें मैं बताऊंगा कि ओटीजी और माइक्रोवेव में डिफरेंस क्या है, कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा बेटर है इस्तेमाल के लिए, किस चीज का इस्तेमाल किस चीज के लिए होना चाहिए और आपकी जरूरत के हिसाब से आपके लिए कौन सा बेस्ट हो।